यार मुझे ना लूफी का वो डायलॉग बहुत पसंद है जिसमें वो कहता है कि आई एम द किंग ऑफ द ओशन। अरे ये कौन है मेरे घर में? अरे भाई तू कौन है? ये दिखा शक्ल, कौन दिखा? ये कौन है? ये डब्बा लेके क्या कर रहा है? अरे क्रिफ का स्टिकर, आज क्रिफ का डे 20 है क्या? डे 20 में क्या लेकर आया तुम लोग यार? दिखाओ जरा एक बार, दिखाओ डे 20 के अंदर क्या है? ये तो लूफी ही दिख रहा है यार। मैं लूफी सोच रहा था, लूफी ही आ गया। और माय गॉड, ये फिर से स्पीड पोस्टर ले आया क्या 3 वाला पिछली बार जैसा? और दिखा भाई साहब, क्या मस्त है यार। तुम तो 3 स्पीड से 6 स्पीड ले गए। ओ माय गॉड, लूफी वाला कितना मस्त लग रहा है यार। औसम यार, ये कितना 18x18 36x36 का पूरा वॉल कवर ही मेरा मस्त लग जाएगा कि मेरे बेड के ऊपर लगाओ, कितना मस्त दिखेगा।